अपनी सीट पे जाओ। इधर देखो कैमरे की तरफ को, हाई करो सारे। तो गाइस कैसा लग रहा है आप लोगों को रिवर राफ्टिंग में? ओके गेट डाउन। कैमरे की तरफ को देखे थोड़ा चिल्लाओ, थोड़ा चिल्लाओ। ये गेट बैक, गेट बैक। Okay, get down. Okay, get back. Back, back, back. Okay guys, तो यहाँ पर आप लोगों का एंडिंग पॉइंट है, ठीक है? तो आप लोग अपने वीडियो में कुछ बोलना चाहते हैं अपने एक्सपीरियंस के बारे में तो बोल सकते हो। लो पकड़ लो, क्या करना है? कुछ बोलना चाहते हो बोल सकते हो। नो, कुछ नहीं बोलना है, बहुत एंजॉय कर रहा है, ठीक है? अरे क्या बोलना है? दिस इज अ लाइफ टाइम एक्सपीरियंस, नाइस नाइस ऑसम एक्सपीरियंस। ट्रू ट्रू, एग्री एग्री। इसका हालत तो बहुत खराब है। ओह माय गॉड। लीजिए, पकड़ के रखो। अच्छा खत्म हो गया। हाँ, बच गया। ओह बाप रे बाप, अरे गामछा किनता है बाबा। গামছা কিনে কিছু হবে? তোমরা পুরো হোটেল চলো, হোটেল। না, হোটেল তো দেখতে হবে। তারপর আরেকবার বেরোতে হবে। ओके, अभी एक बार बाय बाय कर दीजिए। बाय।